अगर आप बड़ौद के अंदर बजट फ्रेंडली ट्रैक्टर मॉडिफाई वर्कशॉप की तलाश कर रहे हैं तो न्यू किसान आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। यहाँ आपको मिलते हैं सभी प्रकार के फाइबरहुड यू पाइप, वो भी बहुत सस्ते दामों में। यहाँ पे आपको सभी ट्रैक्टर की सीट्स अवेलेबल हो जाती है, पुरानी सीट्स को रिपेयर भी किया जाता है। यहाँ पे आपके ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन के लिए बेसिक से लेकर एडवांस तक सभी सामान अवेलेबल है और डेंट पेंटिंग की भी सुविधा है। तो देर किस बात की, अगर आप भी ट्रैक्टर मॉडिफाई लवर हो तो जल्दी से एड्रेस नोट कर लो। दिल्ली सहारनपुर रोड स्लिपवेल के शोरूम के सामने मिलन मैरिज होम के पास बड़ौद।